हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको अपने फ़ोन के अंदर जो आपका डायल पैड साउंड होता है उसे आपको इनेबल करना हो तो कैसे कर सकते हैं, इसी वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो में बहुत सिंपल सिंपल स्टेप रहने वाले हैं, जिन्हें फॉलो करके आप अपने फ़ोन के अंदर जो आपका डायल पैड साउंड होता है उसे कैसे इनेबल कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपको सेटिंग में जाना है। सबसे पहले सेटिंग में जाने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। यहाँ से आपको ऑप्शन मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना और यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिल जाता है सिस्टम फीडबैक, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको ऑप्शन मिल जाता है डायल पैड साउंड। सिंपली आप यहाँ से इसे ऑन कर देंगे। यहाँ से आप इसे ऑन कर देंगे और आपको और भी साउंड इनेबल करने हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। लॉक स्क्रीन साउंड इनेबल कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट वाला आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। यहाँ से आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन साउंड मिल जाता है, जिसे आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं। इस प्रकार से अपने फ़ोन के अंदर अपने सारे साउंड को कस्टमाइज करके यूज कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको वीडियो नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। मिलते हैं आपसे फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।